आप भी एक मैकेनिकल कीबोर्ड देख रहे हैं और सस्ते में चाहते हैं तो मेरी रिकमेंडेशन यही रहेगी रेडगियर शैडो एमुलेट की। ये काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है, मैंने खुद बाय किया है और ये फुल्ली मैकेनिकल कीबोर्ड है, ब्लू स्विचेस के साथ आता है। काफ़ी अच्छी इसकी टेक्टाइल फीडबैक मिलता है आपको और काफ़ी अच्छे लाइटिंग इफेक्ट हैं। ये रहा मेरे पास, अभी आपको दिख नहीं रहा होगा क्योंकि इसमें कोई लाइट नहीं जली, लेकिन इसमें डिफरेंट मोड्स आते हैं। जैसे कि आप जैसे जैसे की को प्रेस करते हैं वैसे वैसे इसमें लाइट जलती है और आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। आपको जस्ट सिंपली प्रेस करना है ये फंक्शन की एंड यहाँ पर आपको एसएल नाम की जो भी की होती है उसको प्रेस करना है, तो यहाँ पे आप डिफरेंट चेंज कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है, आप इसको बाय कर सकते हैं। 1500 1600 जो प्राइस दिखा रहा है, आप ऑफर देखिए मुझे 1300 के आसपास कुछ मिल गया था, तो मैंने ये फ्लिपकार्ट से बाय किया था। आप अमेजन से बाय कीजिए, वहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिल जाएगा ऑफर वगैरह और काफ़ी अच्छी सर्विस होगी उनकी। और आप एक बार इसकी साउंड सुन लीजिए। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए।